डॉक्टर और हमारे यहाँ लगभग 55-60 साल की उम्र आई और वो मान के लिए कम से कम उसने बताया कि 10 साल से हमारी खांसी ठीक नहीं होती। एलोपैथ, होम्योपैथ, आयुर्वेद की बहुत ढेर सारी उसने दवाइयाँ भी उसको दिखाई, लेकिन ये है कि बस वो कभी कभी किसी दवा से उसको रिलीफ हल्का फुल्का मिले, लेकिन फिर उसको चढ़ जाएगा। तो उसको हमने राय दिया कि आप जो है हमारे यहाँ प्रोडक्ट आप लीजिए, इसको कीजिए। तो उसने भाई एक तो महंगा गाँव देहात में जाते हैं और 500 रुपये का प्रोडक्ट था, तो उसने कहा कि ठीक है साहब हम पैसे बंदोबस्त बना करके उसको देते हैं। फिर उसके बाद उसने पैसा भिजवाया, उसको दिया गया और एक शीशी पीने के बाद दोबारा उसने कहा हमको 4 शीशी मंगवा करके आप इकट्ठा दीजिए। सर ये कहाँ का रिजल्ट है? ये है हमारे यहाँ मूरत के पास एक गाँव खबिलवा है। हाँ हाँ, खबिलवा के मेवालाल यादव है, उनकी भाई खरागढ़। अच्छा, क्या नाम है सर आपका? हमारा नाम मोहम्मद इमरान है। अच्छा, ओके, धन्यवाद सर।